الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عزيز طلبة، أكثر ہم دوران سبق اپنے اساتذہ کی زبانی ہم سب نے اجرا کا لفظ ضرور سنا ہوگا، اور خاص طور پر جب ہم درس نظامی کے ابتدائی درجات کے اندر ہوتے ہیں، نحوی اور میزان وغیرہ کتابوں کو پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو ہمارے اساتذہ اجرا پر زور دیتے ہیں. آج کے اس سبق میں ہم اجرا کے تعلق سے کچھ باتیں سیکھیں گے، اجرا کے بارے میں تفصیل سے جانیں گے، اور عملی طور پر اجرا کو سیکھیں گے، اجرا کیسے کیا جاتا ہے. تو سب سے پہلے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اجرا کس چیز کا نام ہے. اجرا یہ باب افعال کا مصدر ہے، اور اس کے لفظی معنی آتے ہیں جاری کرنا، اور اسی کا مترادف ہے تمرین. تمرین اور اجرا دونوں ایک ساتھ استعمال ہوتے ہیں عام طور پر، اور اجرا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جن قواعد کو ہم نے تھیوری کی شکل میں پڑھا ہے، جن قواعد کو ہم نے زبانی طور پر یاد کیا ہے، ان کو ہم پریکٹیکل اور عملی طور پر سمجھیں. مثال کے طور پر، ہم نے نحو کی کتابوں میں ایک قاعدہ پڑھا ہے کہ کل فاعل مرفوعون، کہ ہر فاعل مرفوع ہوتا ہے، جو بھی فاعل ہوگا وہ مرفوع ہوگا. اور اس قاعدے کو ہم زبانی یاد بھی کر لیتے ہیں. مرفوعات آٹھ ہیں، فاعل ہدایت النحو میں جائیں گے آپ، کل فاعل مرفوعون، ہر فاعل مرفوع ہوتا ہے. تو یہ ہم نے تھیوری یاد کر لیا، تھیوری کو پڑھ لیا، لیکن فاعل کون ہے یہ ہم نے نہیں جانا، نہیں سمجھا ہم نے. یہ کب سمجھ میں آئے گا؟ جب ہم اجرا کریں گے تب یہ بات ہمیں سمجھ میں آئے گی. تو پہلے ہم نے تھیوری یاد کر لیا، کل فاعل مرفوع، ہر فاعل مرفوع ہوتا ہے. اب ہم نے دیکھا کہ فاعل کون ہے، کوئی عبارت ہم نے لیا، اس کے اندر ہم نے تعین کی کہ یہاں پیش آ رہا ہے، یہ مرفوع ہے، اور فاعل ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے، تو یہ قاعدہ ہمیں سمجھ میں آ جائے گا. مثال کے طور ہم نے دیکھا ضرب زیدن، ہم نے دیکھا کہ زیدن مرفوع ہے. پھر ہم نے تحقیق کی کہ زیدن کیوں مرفوع ہے، تو ہم نے دیکھا کہ ضرب یہ فعل ہے اور زیدن اس کا فاعل ہے، تو یہ فاعل ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے. تو ہم نے جانا کہ زیدن یہ مرفوع اس لیے ہے اس لیے کہ فاعل ہو رہا ہے، اور اس کا عامل ضرب فعل ہے، تو اس کو اجرا کہتے ہیں. اجرا سے قواعد واضح طور پر سمجھ میں آ جاتے ہیں، اور ہمارے ذہن میں نقش ہو جاتے ہیں. اب اجرا کرنے کا طریقہ کیا ہو؟ تو چونکہ عربی گرامر کے اندر بنیادی طور پر دو چیزیں ہیں، دو فن ہیں، ایک ہے علم نحو اور دوسرا ہے علم صرف، اس لیے اجرا کرتے وقت ان دو چیزوں پر خاص طور سے زور دیا جاتا ہے، بلکہ انہی پر زور دیا جاتا ہے. تو علم نحو کے اندر ہمارے نصاب کے اندر سب سے پہلے نحمیر پڑھائی جاتی ہے، پھر ہدایت النحو پڑھائی جاتی ہے، پھر کافیہ پڑھائی جاتی ہے. علم صرف کے اندر میزان الصرف پڑھائی جاتی ہے، علم الصیغہ پڑھائی جاتی ہے، وغیرہ وغیرہ کتابیں پڑھائی جاتی ہیں. تو جب ہم اجرا کریں تو اجرا کرنے سے پہلے علم نحو اور علم صرف کے قواعد ہمیں زبانی یاد ہونے چاہیے، ازبر ہونے چاہیے، تب اجرا سے فائدہ ہوگا، ورنہ اجرا سے کما حق ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے. تو اجرا کرنے سے پہلے آپ ان دونوں کتابوں کو، ان دونوں علم نحو اور علم صرف کی کتابوں کو ازبر کر لیں، ان کے قواعد کو زبان زد کر لیں، تب آپ کو کما حق فائدہ ہوگا. تو ہم نے
ये सोचा है कि आपके सामने इजरा को पेश करेंगे, और इस सिलसिले में हमने इजरा को तीन हिस्सों में तकसीम किया है। पहला फेल का इजरा, दूसरा हिस्सा इस्म का इजरा, और तीसरा हिस्सा है हर्फ का इजरा। फिर हमने फेल के इजरा को तीन हिस्सों में बांटा है, फेल माजी का इजरा, फेल मुजारे का इजरा और फेल अमर का इजरा। अब सबसे पहले हम एक मिसाल लेते हैं और उस मिसाल को सामने रखकर हम इजरा का एक नमूना आपके सामने पेश करेंगे ताकि आपको इजरा करने में आसानी हो जाए। तो हमने एक मिसाल लिया, जैसे हम कद जराबा ज़ैदुन, जराबा ज़ैदुन। अब इसके अंदर देखिए दो चीज़ें, दो लफ्ज़ है, एक है जराबा, दूसरा है ज़ैदुन। तो हम इसी का इजरा कहते हैं। ये जराबा ज़ैदुन फेल है और इसलिए इसके इजरा करते वक्त हम इसको ही मलहूज रखेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं कद ज़रबा को। तो लफ्ज़ की जो दो किस्म है, सबसे पहले हम इल्म नहव को लेंगे। इल्म नहव में आपने पढ़ा है कि इंसान की ज़बान से जो भी निकलता है उसको लफ्ज़ कहते हैं। फिर उसकी दो किस्म है, मौज़ू और मुहम्मल। तो उसी को हम सामने रखते हुए, इल्म नहव को सामने रखते हुए इजरा करते हैं। तो कद ज़रबा ये लफ्ज़ की दोनों किस्मों यानी मौज़ू मुहम्मल में से मौज़ू है, इसलिए कि मानादार है। लफ्ज़ मौज़ू की दोनों किस्मों में से दोनों किस्मों मुफ़रद और मुरक्कब में से मुफ़रद है, इसलिए कि अकेला है और एक मानी पर दलालत करता है। मुफ़रद का दूसरा नाम कलमा है। कलमा की तीनों किस्म यानी इस्म, फ़ेल, हरफ में से फ़ेल है, इसलिए कि इसके माना दूसरे कलमे की मिलाए बगैर मालूम हो रहे हैं, और इसमें तीनों ज़मानों में से ज़माना माजी पाया जा रहा है। फ़ेल की दोनों किस्मों यानी फ़ेल मुतसर्रिफ़ और फ़ेल गैर मुतसर्रिफ़ में से फ़ेल मुतसर्रिफ़ है, इसलिए कि इसके मज़दर से माजी, मुजारे और अमर तीनों इस्तेमाल होते हैं। मफ़ऊल भी चाहने और न चाहने के अतबार से फ़ेल की दोनों किस्मों, फ़ेल लाज़िम और फ़ेल मुतअद्दी में से फ़ेल मुतअद्दी है, इसलिए कि इसे फ़ाइल पर पूरा नहीं होता बल्कि उसे मफ़ऊल भी की ज़रूरत होती है। ज़माने के अतबार से फ़ेल मुतसर्रिफ़ की तीनों किस्मों, माजी, मुजारी और अमर में से फ़ेल माजी है, इसलिए कि ज़माना गुज़िश्ता से ताल्लुक़ रखता है। फ़ेल माजी की छः किस्मों यानी माजी मुतलक, माजी करीब, माजी वईद, माजी इस्तमरारी, माजी एहतमाली और माजी तमन्नाई में से माजी करीब है, इसलिए कि करीब के गुजरे हुए ज़माने में एक काम पर दलालत करता है। माजी करीब की चारों किस्मों, माजी करीब मुस्बत मारूफ, माजी करीब मुस्बत मजहूल, माजी करीब मनफी मारूफ और माजी करीब मनफी मजहूल में से माजी करीब मुस्बत मारूफ है, इसलिए कि करीब के गुजरे हुए ज़माने में एक काम के करने पर दलालत कर रहा है और उसकी निस्बत फ़ाइल की तरफ है यानी उसका फ़ाइल मालूम है। ये वाहिद मुज़क्कर गायब का सिगा है और उसके माने हैं उस एक मर्द ने मारा है। तो ये था एक नमूना आपके सामने कि इजरा कैसे किया जाता है, और ये नमूना था फेल के इजरा करने का। अब इसको हम और आगे बढ़ाएं तो इसके अंदर मुनशई को भी ला सकते हैं। ये तो इल्म नहव और इल्म सर्फ, शुरू में हमने इल्म नहव को लिया था, उसके बाद इल्म सर्फ को भी इसके अंदर हमने शामिल कर लिया। अब अगर हम मुनशई को भी शामिल करें तो इसके आगे भी इजरा कर सकते हैं। तो हुरूफ असली की तादाद के तवा से फ़ेल मुतसरिफ़ की दोनों किस्मों यानी सुलासी और वाई में से सुलासी है, इसलिए कि उसमें तीन हुरूफ असली हैं, ज़ाद, रा, बा। सुलासी की दोनों किस्मों सुलासी मजर्रद और सुलासी मजीद की में से सुलासी मजर्रद है, इसलिए कि उसमें तीन हुरूफ असली के अलावा कोई जायद हरफ नहीं है। सुलासी मजर्रद की दोनों किस्मों यानी मुतर्रिद और शाद में से मुतर्रिद है, इसलिए कि उसका वज़न ज़्यादा इस्तेमाल होता है। सुलासी मजर्रद मुतर्रिद के पांचों अबवाब बाब नसरा, बाब ज़रबा, बाब समिया, बाब फतहा और बाब करबों में से बाब ज़रबा से है, इसलिए कि माजी में ऐन कलमे के फतहा और मुजारे में ऐन कलमे के कसरा के साथ इस्तेमाल होता है। हरूफ के अकसाम के तवा से फ़ेल की चारों किस्मों यानी सही, महमूस, मुअतल और मुजाब में से फ़ेल सही है, इसलिए कि उसके हरूफ असली में हमजा, हरफ इल्लत और दो हरफ एक जिन्स के नहीं हैं।
तो ये आपके सामने एक नमूना था और आपने इसमें देखा कि इसमें हमने इल्म नहव को भी शामिल किया है और इल्म सर्फ में से हमने मीज़ान को भी शामिल कर लिया और मुंशई को भी शामिल कर लिया। तो इस तरह अगर आप इजरा करेंगे तो इल्म नहव और इल्म सर्फ के कवायद एक तरफ अजबर होंगे आपको और समझ में आएंगे, जहन के अंदर नक्श हो जाएंगे और अल्फाज और हरूफ को तरकीबों को पहचानने का आपको एक मलका हासिल हो जाएगा।